जी आपका फ़ोन बज रहा है, कृपया करके अपनी फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। कुछ बात करना चाहते हैं आपसे, इसलिए आपको बार बार कॉल लगा रहे हैं और आप फ़ोन नहीं उठा रहे हो। कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए रविकांत जी और बात कर लीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा। अर्जेंट बात करना है, पर्सनल बात करना है। कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो रविकांत जी, आप क्या कर रहे हो? आप कहाँ पर बिजी हो? कुछ बात करना चाहते हैं आपसे और आप फ़ोन नहीं उठा रहे हो। कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। प्लीज़ पिकअप द कॉल रविकांत जी।